रामू नाम का एक किसान था जिसने अपने खेत में लाल लाल टमाटरों की फसल लगाई थी। एक दिन उसने देखा कि एक हरा तोता रोज आता है और सबसे पके हुए टमाटर में चोंच मारकर उसे खराब कर देता है। रामू को गुस्सा आया। उसने तोते को पकड़ने के लिए जाल बिछाया। अगले दिन तोता जाल में फंस गया, लेकिन जब रामू ने उसे पास से देखा तो तोता डर के मारे कांप रहा था। उसकी गोल गोल आंखें देखकर रामू का दिल पिघल गया। उसने तोते को आजाद कर दिया और एक पका हुआ टमाटर उसे खाने को दिया। उस दिन के बाद से तोता अपने दोस्तों के साथ आता, लेकिन वे कभी फसल खराब नहीं करते थे, बस कीड़े मकोड़ों को खाकर रामू की मदद करते थे। अचानक तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।